प्रद्युम्न चतुर्थी का व्रत मुख्य रूप से जेठ मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को भगवान गणेश की कृपा पाने के लिए और सभी कष्टों को दूर करने के लिए किया जाता है। जेठ महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को प्रद्युम्न चतुर्थी कहा जाता है। इस व्रत से भक्तों के शारीरिक, मानसिक और सांसारिक दुख दूर होते हैं। प्रद्युम्न चतुर्थी की व्रत कथा इस प्रकार है। प्राचीन काल में आंध्र प्रदेश के शेषपुर नगर में करदम नाम के एक बहुत ही गुणी और न्यायप्रिय राजा राज्य करते थे। अपनी प्रजा का वे पुत्र के समान पालन करते थे, लेकिन दैव योग से राजा करदम को प्रमेह नाम का एक भयंकर रोग हो गया। इस रोग की वजह से राजा के पूरे शरीर में असहनीय जलन होने लगी और वे मलमूत्र त्याग में असमर्थ हो गए। राजा इस भयानक शारीरिक पीड़ा से बहुत व्याकुल रहते थे। उन्होंने उस समय के सर्वश्रेष्ठ वैद्यों से अपना इलाज करवाया, लेकिन उन्हें इस बीमारी से कोई राहत नहीं मिली। दिन प्रतिदिन राजा की बीमारी बढ़ती गई। अपनी पीड़ा से मुक्ति पाने का कोई रास्ता ना देख करके राजा ने महर्षि वशिष्ठ जी की शरण लिया और उनसे इस संकट से उबरने का उपाय पूछा। तब वशिष्ठ मुनि ने राजा करदम को जेठ महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी यानी प्रद्युम्न चतुर्थी के व्रत और भगवान गणेश की महिमा के बारे में बताया। महर्षि के कहने के अनुसार राजा करदम ने पूरी श्रद्धा और विधि विधान के साथ प्रद्युम्न चतुर्थी का व्रत रखा और भगवान गणेश की पूजा किया। गणेश जी की कृपा से राजा को इस भयानक रोग से हमेशा के लिए मुक्ति मिल गई। उनका शरीर निरोगी हो गया। वे फिर से अपना राजपाट सुखपूर्वक चलाने लगे। ऐसा माना जाता है कि जो भी भक्त इस दिन सच्चे मन से प्रद्युम्न चतुर्थी व्रत कथा का पाठ करता है, व्रत रखता है और भगवान गणेश की पूजा करता है, तो उसे सभी प्रकार के संकटों से मुक्ति मिल जाती है। प्रद्युम्न चतुर्थी के पूजन और व्रत का विधान इस प्रकार है कि प्रातःकाल जल्दी उठ करके स्नान करें और व्रत का संकल्प करें। भगवान गणेश के सामने कलश की स्थापना करें और उस कलश का विधिवत पूजन करें। भगवान गणेश की पूजा में दूब घास का चढ़ाना बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। भगवान गणेश को 21 दूर्वा की गांठें अवश्य अर्पित करें। दोपहर के समय पूजा करें और व्रत की कथा सुनें। इसके बाद आरती करें। सायंकाल में चंद्रमा को अर्घ देने के बाद इस व्रत को संपूर्ण माना जाता है। प्रेम से बोलिए गणेश भगवान की जय।